નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો, સંસ્કાર વિદ્યાલયમાં આપ સૌનું સ્વાગત છે. આજે આપણે ધોરણ 8 વિષય ગણિત પ્રકરણ નંબર 13 સમપ્રમાણ અને વ્યસ્ત પ્રમાણમાં સ્વાધ્યાય પોથીમાં પ્રશ્ન નંબર 2 કૌંસમાં આપેલી વિકલ્પોમાંથી સાચો વિકલ્પ પસંદ કરી ખાલી જગ્યા પૂરો એના વિશે જોશું. આપણે તો સૌથી પહેલી ખાલી જગ્યા જોઈએ. 1 કિગ્રા ખાંડની કિંમત રૂપિયા 36 હોય તો 5 કિગ્રા ખાંડની કિંમત રૂપિયા ખાલી જગ્યા થાય. તો તમને કૌંસમાં શું આપ્યું છે? 41, 5 અને 180. તો આના માટે શું કરશું? આપણે ગણતરી કરીશું. અહીંયા શું લખીશું? કિગ્રા ખાંડ અને અહીંયા કિંમત. તમને કેટલી કીધી છે? 1 કિલો ખાંડ છે ત્યારે કેટલા? 36 રૂપિયા છે. 1 કિગ્રા ખાંડ અને કિંમત કેટલી છે? 36. આપણે કેટલી કીધી છે? 5 કિગ્રા ખાંડની કિંમત શોધવાની છે. 5 કિગ્રા ખાંડની કિંમત કેટલી? ત્રિરાશિ દ્વારા હવે શું કરશું? આપણે મૂકીશું ત્રિરાશિ, પછી હવે ગુણાકાર કરીશું. તો 36 × 5/1. તો 36 અને 5નો શું કરવામાં આવશે? ગુણાકાર કરવામાં આવશે. તો 36 × 5 આપણે ગુણાકાર કર, 5 6 30 30 નું 0 3 15 15 ને 3 18 તો કેટલા આવ્યા? 180. તો આ ખાલી જગ્યાનો જવાબ શું આવશે? 180. અહીંયા આપણે લખી દઈશું 180. તો 1 કિગ્રા ખાંડની કિંમત રૂપિયા 36 હોય તો 5 કિગ્રા ખાંડની કિંમત રૂપિયા 180 થાય. તો આપણો જવાબ આપણે લખી નાખ્યો 180. એટલે આ આવશે છેલ્લા વાળો. હવે બીજી ખાલી જગ્યા જોઈએ કે 50 કિમી કલાકની ઝડપે જતી કારને 200 કિમી અંતર કાપવાનું છે. જો કારની ઝડપ છે કેટલી? 100 કિમી કર નાખે, 100 કિમી ઓબ્લિક કલાક કરવામાં આવે તો કાર ખાલી જગ્યા કલાકમાં નિયત સમયે સ્થળે પહોંચી જશે. તો એમાં ઓપ્શનમાં તમને આપ્યું છે 2, 4 અને 8. તો આનો જવાબ શું આવશે? 2. એટલે કે કાર છે એ એના નિયત સ્થળે 2 કલાકમાં પહોંચી જશે. ત્યારબાદ હવે ત્રીજી ખાલી જગ્યા આપણે જોઈએ તો કે 10 પેનની કિંમત 80 રૂપિયા છે. તો 15 પેનની કિંમત ખાલી જગ્યા પ્રમાણમાં છે. એટલે કે 10 પેન છે અને 80 રૂપિયા આપ્યા છે. એની જગ્યાએ આપણે જો હવે 15 પેન લેશું તો એની કિંમત પણ શું થઈ જશે? સામે વધી જશે. એટલે પ્રમાણમાં શું આવશે જવાબમાં? સમ. લખી દઈશું સમ. એટલે 10 પેનની કિંમત 80 રૂપિયા છે તો 15 પેનની કિંમત સમ પ્રમાણમાં છે. ત્યારબાદ ચોથી ખાલી જગ્યા, 20 બાળકોને 100 ચોકલેટ વેચાય છે. આ ચોકલેટ 25 બાળકોને ખાલી જગ્યા પ્રમાણમાં વેચાશે. તો અહીંયા શું કીધું છે? ચોકલેટ તો આપણે 100 જ રાખવાની છે, ફક્ત બાળકોને કેટલી સંખ્યા 25 થઈ ગઈ છે. તો આનું પ્રમાણ કયું આવશે? હવે વ્યસ્ત. તો જવાબમાં આવશે વ્યસ્ત. એટલે 20 બાળકોને 100 ચોકલેટ વેચાય છે. આ ચોકલેટ 25 બાળકોને વ્યસ્ત પ્રમાણમાં વેચાશે. ત્યારબાદ હવે પાંચમી ખાલી જગ્યા આપણે જોઈએ તો એક્સ અને વાય કેવા? સમપ્રમાણમાં છે. જો એક્સ બરાબર 20 હોય તો વાય બરાબર કેટલા છે? 25 છે. જો એક્સ બરાબર 32 હોય તો વાય બરાબર ખાલી જગ્યા. તો આના માટે શું કરીશું? આપણે ગણતરી કરીશું. સમપ્રમાણ છે એટલે શું થશે? એક્સના છેદમાં વાય થશે. એક્સની તમને કિંમત કેટલી આપી દીધી છે? 20 આપી છે. અને વાયની કિંમત કેટલી આપી છે? 25 આપી છે. અને સામે શું કીધું છે કે એક્સ બરાબર કેટલા છે? 32 છે. આપણે અહીંયા વાય કેટલા છે એ આપણે શોધવાનું છે. તો અહીંથી 4થી ભાગ પાડશું આપણે. 4 × 5 = 20 થશે. અને 5 × 5 કેટલા થશે? 25 થશે. 5 × 5 એટલે આ 5 5 વયા ગયા. હવે શું આવી રીતે આવ્યા? તો 8 × 4 કેટલા થશે? 8 × 4 = 32 થશે. તો અહીંયા કેટલા મૂકું તો મને જવાબ છે એ 8 મળે અને 5 મળે? તો આપણે અહીંયા 8 અને 5 કરશું. તો જવાબ 8 × 5 કેટલા થશે? 40.
तो आठ आठ वाया गया एटले आ चारना छेद में पांच आ शू आ जाए चारना छेद में पांच तो आप जवाब शू आया चालीस। तो आप अँ जवाब में कौश में आपेला है चालीस तो आप जवाब साचो तो आप लिखी देशों चालीस एट्ले एक्स और वाय श्रम प्रमाण में है। जो एक्स बराबर वीस हो तो वाय बराबर पच्चीस है और जो एक्स बराबर बत्रीस हो तो वाय बराबर के चालीस आवशे। हवे छठी खाली जगह जोशू आप छठी खाली जगह शू है एक्स और वाय के व्यस्त प्रमाण में है। जो एक्स बराबर वीस हो तो वाय बराबर छसो है। जो एक्स बराबर चार सौ हो तो वाय बराबर खाली जगह हो तो आने आप शू कर गणतरी करूँ। एक्स अने वाय तमने केवु कीधु से व्यस्त प्रमाण में है एटले शू आवशे एक्स गुणिया वाय तो केटला आपी दीधा है वीस अने छसो। वीस अने केटला आप्या छे छसो अने बीजा तमने केटला आपी दीधा है एक्स बराबर चार सौ आप्या छे। एक्स बराबर चार सौ अंश में पर शून्य छेद में पर शून्य अंश में शून्य छेद में शून्य एट शून्य शून्य उड़ी गया। हमें अँ वीस भाग पड़े चार गुणिया पांच अंश में चार छेद में चार उड़ी गया। अंश में के पांच गुणिया छ तो पांच गुणिया छ करो तो जवाब के तीस आए तो काउस में आपने के तीस आपेला है आ तो आवाब शू आ तीस। जो एक्स अने वाय व्यस्त प्रमाण में है जो एक्स बराबर वीस वाय बराबर छसो जो एक्स बराबर चार सौ हो तो वाय बराबर आपने के तीस मळशे। जो एक्स वन अने वाय वन तथा एक्स टू वाय टू सम प्रमाण में हो तो खाली जगह सत्य है। हवे सम प्रमाण में कीधु हो तो आप केवु आवशे छेदवाड़ू आवशे। आपणे जे पांचमो दाखला ने गणतरी करी त्यारे पण शू आव्युं हतुं छेदवाड़ू आव्युं हतुं तो आमां पण शू आवशे छेद में जे आपणे छे संख्या एक आवशे। तो छेद में शू छे एक्स वन छेद में वाय वन एक्स टू छेद में वाय टू तो आने जवाब में पण शू आवशे सम प्रमाण छे एटले एक्स वन छेद में वाय वन बराबर एक्स टू छेद में वाय टू। हवे शू कीधु छे आठमी खाली जगह में जो एक्स वन अने वाय वन तथा एक्स टू अने वाय टू व्यस्त प्रमाण में हो तो खाली जगह सत्य छे। व्यस्त प्रमाण कीधु तो शू आवशे बे नु गुणाकार आपणे केवी आ छठी खाली जगह करी ए मुजब आवशे एक्स वन वाय वन बराबर एक्स टू वाय टू। तो जवाब आपणे लखीशू एक्स वन वाय वन बराबर एक्स टू वाय टू। हवे नवमी खाली जगह रुपया पी नू 8% लेखे टी समय नू सादू व्याज खाली जगह प्रमाण में होय छे। तो तमने काउस में आपेलू छे सम अने व्यस्त एटले शू कीधे छे रुपया पी छे अने एनु 8% लेखे सादू व्याज छे तो जवाब में एनु शू आवशे काउस में छे पेलू आप्यु छे सम ए आवशे। अँ लखी देशू आपणे सम एटले रुपया पी नू 8% लेखे टी समय नू व्याज सादू व्याज सम प्रमाण में होय छे। त्यारबाद दसमी खाली जगह चोरसनी बाजूनी लंबाई एल होय तो चोरसनी परिमिति खाली जगह प्रमाण में होय छे तो आमां पर जवाब में शू आवशे सम। એટલે ચોરસની બાજુની લંબાઈ એલ હોય તો ચોરસની પરિમિતિ સમ પ્રમાણમાં હોય છે। ત્યારબાદ દાખલા નંબર 3 છે નીચેના પ્રમાણ સમ પ્રમાણ છે કે કેમ તે શોધો। તેમાં પહેલો દાખલો જોઈએ એક્સ બરાબર 12 30 36 40 44 અને વાય બરાબર 18 45 54 60 અને 66 એ તમને રકમમાં આપેલા છે। તો સૌથી પહેલાં શું કરીશું આ ઉપર શું આપી દઈશું એક્સ વન આને કહીશું આ 30 ને એક્સ ટુ 36 ને એક્સ થ્રી 40 ને એક્સ ફોર અને 44 છે ને એક્સ ફાઇવ નામ આપી દઈશું। એવી જ રીતે હવે વાયમાં
अठार ने वाय वन पिस्तालीस ने वाय टू चौपन ने वाय थ्री साठ ने वाय फोर अने छसठ ने वाय फाइव। हमें शू करशू समप्रमाण छे के नहीं आपणे शोधवानुं छे। तो पहला आपणे सूत्र मूकीशू एक्स वन छेद में वाय वन। हवे एक्स वन बराबर केटला आपणने आपेला छे बार आपेला छे अने वाय वन छे केटला अठार आपेला छे। तो बारना बे भाग पड़े छ गुणिया बे अने अठार छे पण छ ना घड़िया में आवशे छ गुणिया त्रण। तो छ अंश में अने छ छेद में बे सरखा छे एटले शू थशे उड़ी जशे। तो जवाब शू आपणने मळ्यो बेना छेद में त्रण। एवी ज रीते हवे शू आवशे वा एक्स टू अने वाय टू। एक्स टू छेद में वाय टू। एक्स टू केटला छे त्रीस छे वाय टू केटला छे पिस्तालीस छे। तो पंदर ना घड़िया में त्रीस पण आवशे अने पिस्तालीस पण आवशे। तो पंदर गुणिया बे छेद में पंदर गुणिया त्रण। अंश में पण पंदर छे अने छेद में पण पंदर छे बे सरखा होवाथी शू करशू उड़ाड़ी देशू एटले जवाब शू मळशे बेना छेद में त्रण। एवी ज रीते हवे एक्स थ्री छेद में वाय थ्री बराबर एक्स थ्री की किंमत केटली छे आपणी पासे छत्रीस अने वाय थ्री छे ए केटला आपेला छे चौप्पन आपेला छे। तो आ छत्रीस अने चौप्पन बे केवा अठारना पाड़ामां आवशे अठार दू छत्रीस ने अठार तेरी चौप्पन। अठार अंश में पण छे अने छेद में एटले शू थशे उड़ी जशे। जवाब शू आवशे बेना छेद में त्रण। एवी ज रीते हवे एक्स फोर अने छेद में वाय फोर। एक्स फोर केटला छे आपणी पासे चालीस अने वाय फोर केटला छे आपणी पासे साठ। हवे चालीस छे ए वीस गुणिया बे करो तो चालीस मळे अने वीस गुणिया त्रण करो तो केटला मळशे साठ मळशे वीस गुणिया त्रण। तो अंश में पण वीस अने छेद में पण वीस सरखा होवाथी शू थशे उड़ी जशे एटले जवाब में शू मळशे बेना छेद में त्रण। हवे त्यारबाद एक्स फाइव छेद में शू आवशे वाय फाइव। एक्स फाइव की किंमत तमने केटली आपेली छे चुम्मालीस। तो अँ लखीशू चुम्मालीस अने वाय फाइव छे एनी किंमत केटली छे छसठ। तो आना छेद में केटला लखीशू आपणे छसठ। आपणे बावीस नो घड़िए जोईए तो बावीस गुणिया बे अने छेद में बावीस गुणिया त्रण। तो अंश में पण बावीस अने छेद में पण बावीस शू थशे उड़ी जशे एटले जवाब शू आवशे बेना छेद में त्रण। तो आम एक्स वन नो पण बेना छेद में त्रण, एक्स टू वाळानो बेना छेद में त्रण, वाय टू वाळानो थ्री नो बेना बधानो जवाब आपणे केटलो बेना छेद में त्रण मळे छे एटले आ जवाब आजे पहेलो दाखलो छे ए सम प्रमाण में छे। त्यारबाद हवे आपणे बीजो दाखलो जोशू। बीजो दाखलो छे एमां पण एनी रकम शू छे एक्स में वीस चौवीस अठावीस बत्रीस आड़तरीस, वाय में तमने पचास साठ सित्तेर एंसी ने पंचाणु ए आपेला छे। तो सौथी पहला शू करीशू अहीं एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री एक्स फोर एक्स फाइव एवी ज रीते आया वाय वन वाय टू वाय थ्री वाय फोर अने वाय फाइव ए रकम लखीशू। हवे शू करीशू सूत्र मूकीशू एक्स वन छेद में वाय वन। तो शू छे वीस छेद में केटला आपेला छे पचास छे वाय वन। तो आ शून्य अने आ शून्य उठी जाशे अंश में पण शून्य अने छेद में पण शून्य एटले शू आवशे बेना छेद में पांच। एवी ज रीते हवे शू करीशू एक्स टू छेद में वाय टू। हवे एक्स टू छे ए केटला छे चौवीस छे तो चौवीस लखीशू। वाय टू छे केटला छे साठ छे तो साठ लखीशू। हवे चौवीस छे ए बारना घड़ियामां आवशे अने साठ छे ए पण केवा आवशे बारना घड़ियामां आवशे। तो बार गुणिया बे
અને 12 ગુણ્યા 5 અંશમાં પણ 12 છે છેદમાં પણ 12 છે એટલે શું થશે ઉડી જશે તો જવાબ શું આવશે 2 ના છેદમાં 5 એવી જ રીતે x3 છેદમાં y3 હવે x3 એટલે કેટલા આપેલા છે આપણને 28 તો આપણે લખીશું 28 અને y3 છે એ કેટલા આપેલા છે 70 આપેલા છે એટલે લખીશું 70 તો હવે 28 અને 70 બંને છે કે ના આપણે 14 ના ઘડિયામાં મળશે આવશે તો 14 ગુણ્યા 2 છેદમાં 14 ગુણ્યા 5 અંશમાં પણ 14 છે છેદમાં પણ શું છે 14 એટલે બંને ઉડી જશે જવાબ શું આવશે 2 ના છેદમાં 5 હવે એવી જ રીતે x4 અને y4 x4 છેદમાં y4 x4 ની કિંમત શું આપેલી છે 32 અને y4 છે 80 તો 32 અને 80 બંને કેના 16 ના ઘડિયામાં આવશે તો 16 ગુણ્યા 2 છેદમાં 16 ગુણ્યા 5 16 અંશમાં છે અને છેદમાં છે એટલે શું થશે ઉડી જશે એટલે જવાબ શું આવશે 2 ના છેદમાં 5 એવી જ રીતે હવે અહીંયા x5 અને છેદમાં શું આવશે y5 હવે x5 એટલે કેટલા આપેલા તમને 38 અને y5 છે એ કેટલા છે તમને આપેલા 95 આપેલા છે બરાબર તો 38 છે એ કેના આવશે 19 ના કડિયામાં 19 દો 38 ને 19 50 95 19 અંશમાં છે અને છેદમાં છે એટલે શું થશે ઉડી જશે અને જવાબ શું આવશે 2 ના છેદમાં 5 તો આ x1 થી લઈ અને x5 સુધી બધા જવાબ આપણે જોઈએ તો 1 ના 2 ના છેદમાં 5 2 માં એટલો 3 માં 4 માં અને 5 માં બધાનો જવાબ કેવો આપણને સરખો મળ્યો છે 2 ના છેદમાં 5 તો આ પણ કેવું આવશે સમપ્રમાણ છે હવે ત્રીજો દાખલો આપણે જોઈએ તો ત્રીજા દાખલાની રકમ શું છે x માં આપેલા છે 8 18 22 48 75 y માં છે 16 54 33 60 અને 105 સૌથી પહેલા શું કરી દેવાનું બધાને નામ આપી દેવાનું આ x1 18 x2 22 x3 48 x4 અને 75 x5 એવી જ રીતે 16 આવશે y1 54 આવશે y2 33 આવશે y3 60 થશે y4 અને 105 થશે y5 હવે શું કરીશું આપણે સૂત્ર મૂકતા જશું અને બધાની કિંમત મૂકીશું તો સૌથી પહેલા શું કરશું x1 છેદમાં y1 x1 આપણી પાસે કેટલા છે 8 અને y1 છે 16 તો 8 એકા 8 અને 8 દુ 16 તો આનો જવાબ આવશે 1 ના છેદમાં 2 હવે x2 છેદમાં શું લખીશું y2 x2 આપણી પાસે કેટલા છે 18 અને y2 કેટલા મળ્યા આપણી પાસે 54 છે તો હવે 18 નો આપણે ઘડીએ બોલે તો 18 એકુ 18 18 દુ 36 ને 18 તેરી 54 તો 18 એકા 18 અને 18 તેરી 54 તો આનો જવાબ આવશે 1 ના છેદમાં 3 એવી રીતે હવે x3 છેદમાં y3 x3 કેટલા આપેલા છે 22 આપેલા છે y3 કેટલા આપેલા છે 33 આપેલા છે હવે આ 11 ગુણ્યા 2 એટલે 22 અને 11 ગુણ્યા 3 એટલે શું થશે 33 થશે અંશમાં પણ 11 છેદમાં પણ 11 શું થશે ઉડી જશે જવાબ શું આવશે 2 ના છેદમાં 3 હવે એવી જ રીતે x4 છેદમાં શું આવશે y4 x4 કેટલા છે આપણી પાસે 48 છે અને y4 છે એ કેટલા છે 60 છે 12 ના ઘડિયામાં આવશે 12 ગુણ્યા 3 12 તેરી 48 ને 12 ગુણ્યા 4 12 ગુણ્યા 5 12 પીચા 60 12 ચોક 48 તો હવે 12 ચોક 48 ને 12 પીચા
साठ बे बार घड़िया में आवशे तो अंश में पण बार छे छेद में पण बार छे तो हवे जवाब में शू आवशे चार छेद में पांच आवशे तो आनो जवाब आवशे शू चार ना छेद में पांच। एवी ज रीते हवे एक्स फाइव छेद में वाई फाइव एक्स फाइव केटला छे आपणी पासे पंचोतेर अने वाई फाइव केटला छे एक सौ ने पांच तो बने के ना आवशे पंदर ना घड़िया में आवशे पंदर गुणिया त्रण पंदर गुणिया पांच पंदर बीजा पंचोतेर अने पंदर सत्ता एक सौ पांच एटले पंदर गुणिया सात पंदर अंश में छे पंदर छेद में छे एटले शू थशे उड़ी जशे अने जवाब शू आवशे पांच ना छेद में सात। तो हवे आपणे एक्स वन नो जवाब शू आव्यो तो एकना छेद में बे ज्यारे एक्स टू वाई टू वाळानो जवाब एकना छेद में थ्री त्रण पछी एक्स थ्री वाई थ्री नो जवाब आव्यो तो बेना छेद में त्रण एक्स फोर वाई फोर नो जवाब आव्यो तो चारना छेद में पांच अने एक्स फाइव वाई फाइव नो जवाब आव्यो छे पांचना छेद में सात। तो बधाईना जवाब छे एक्स वन थी लई एक्स फाइव सुधीना बधा केवा अलग प्रकारनो जवाब आवे छे एटले आ दाखलानो जवाब आवशे सम प्रमाणमां नथी। त्यारबाद हवे आपणे चोथो दाखलो जोशुं तो चौथा दाखला में तमने शू आपेलू छे एक्स में तमने वी दस वीस चालीस साठ एंसी अने वाई में पंदर त्रीस पचास सित्तेर अने नेव तो सौथी पहला शू करवानुं आपणे नाम आपी देवानुं एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री एक्स फोर अने एक्स फाइव एवी ज रीते वाई में पंदर थशे वाई वन तीस थशे वाई टू पचास थशे वाई थ्री सित्तेर थशे वाई फोर अने नेव थशे वाई फाइव। हवे शू करीशुं आपणे सूत्र मूकीशुं अने एनी किंमत मूकीशुं तो सूत्र में एक्स वन छेद में शू आवशे वाई वन एक्स वन केटला छे आपणी पासे दस अने वाई वन छे केटला आपणी पासे पंदर बने पांचना घड़िया में आवशे पांच गुणिया बे एटले दस अने पांच गुणिया त्रण एटले केटला थशे पंदर अंश में पण पांच छेद में पण पांच एटले शू थशे उड़ी जशे अने जवाब आवशे बेना छेद में त्रण। एवी ज रीते हवे एक्स टू छेद में वाई टू एक्स टू केटला छे आपणी पासे वीस छे अने वाय टू छे केटला छे तीस छे तो आ शून्य शून्य उड़ी जाशे अंशनो ने छेदनो तो जवाब में शू आवशे बेना छेद में त्रण। हवे एक्स थ्री छेद में वाय थ्री जवाब आपणे एक्स थ्री में केटला आवशे चालीस अने वाय थ्री में केटला आवशे पचास तो आमा अंश में पण शून्य छेद में पण शून्य उड़ी जाशे जवाब शू आवशे चारना छेद में पांच। एवी ज रीते एक्स फोर छेद में वाई फोर एक्स फोर केटला छे आपणी पासे साठ छे वाई फोर केटला छे सित्तेर किंमत मूकीए साठ अपॉन सित्तेर तो आ साठनू शून्य अने सित्तेरनू शून्य बे शू थशे उड़ी जाशे एटले जवाब आवशे छना छेद में सात। एवी ज रीते हवे शू करीशुं आपणे एक्स फाइव छेद में वाई फाइव एक्स फाइव आपणी पासे केटला छे एंसी अने वाई फाइव नेव तो एंसी छेद में केटला आवशे नेव आवशे आ शून्य अने आ शून्य उड़ी जशे एटले जवाब में शू आवशे आठ छेद में नौ। तया एक्स वन नो जवाब छे बेना छेद में त्रण वाय एक्स टू वाई टू नो जवाब छे बेना छेद में त्रण एक्स थ्री वाई थ्री नो जवाब छे चारना छेद में पांच एक्स फोर वाई फोर नो जवाब छे छना छेद में सात अने एक्स फाइव वाई फाइव नो जवाब छे आठना छेद में नौ। तो आ बधानो जवाब केवो आवे छे अलग आवे छे एटले आ दाखला माटे आपणे शू कही शकशुं के सम प्रमाणमां नथी। तो आपणो आ त्रीजो दाखलो अहीं पूर्ण थाय छे। अस्तु।